हाँ मौसम में रहे ना हो कसं ये तो कोणती रचना द्या मला तुम्ही कुठला भाव आहे आम्हाला एकदम जोइला में फंसे हुए हैं सारे, बड़ी गाड़ी छोटी गाड़ी सब गाड़ी बंद है। मेहरबानी करके मशीन जल्द से जल्द आए, हम यहाँ से सारे मुसाफिर यहाँ से निकल जाएं। खतरे में खतरा है, रात का टाइम है, शाम का टाइम होने वाला है, बराए मेहरबानी करके।